साथियों, जिस करुण रस का मैं मुख्य कवि हूं, हिंदुस्तान का एक छोटा सा सिपाही कवि के रूप में करुण रस में पूरे देश में जाना जाता हूं और पूरे देश में मैं बुलाया जाता हूं। माँ पर लोगों ने अपने अपने तरीके से कविता की। मैं मेरी माँ जो मेरे सामने बैठी है, उस माँ के चरणों में माँ की कविता उन पीढ़ी के लोगों को सुनाना चाहता हूं जो कभी माँ बाप से लड़ाई झगड़ा करके अलग हो गए हैं। उनके सम्मान में उनको एक नई राह दिखाने के लिए आपसे आशीर्वाद मांगते हुए आप आशीर्वाद दें तो एक कविता मैं अपने करुण रस की सुनाऊंगा। जोरदार तालियां बजाकर आशीर्वाद दीजिए साहब। सुनो बेटियों बेटो सुन लो, यह एक मां की सत्य कहानी है। सुख पाने के दिन आए तो आंखों में आया पानी है। एक दुखी मां पूरे समाज से क्या कह रही है, समाज के बच्चों से क्या कह रही है, ध्यान से सुनिएगा। सुनो बेटियों बेटो सुन लो, यह एक मां की सत्य कहानी है। सुख पाने के दिन आए तो आंखों में आया पानी है। शादी हुई थी धूम से मेरी, जीवन सफल किया मैंने। जीवन का हर लम्हा सुख से उनके संग जिया मैंने। मां बनने की व्याकुलता मेरे मन में घुमड़ रही थी और बेटा पाने की इच्छा इनके दिल में उमड़ रही थी। खुश होकर लोटपोट होने का वह शुभ दिन भी आया, पर बेटी को घर में पाकर दुख का बादल गहराया। फिर बहुत मिन्नतें मांगी हमने, अब कि लड़का हो जाए। जीवन के मरुस्थल में प्रभु आशा का सावन बरसाए। क्या बात है, वाह। पर न जाने क्यों ईश्वर ने मेरे अरमानों का मंदिर तोड़ दिया। इस बार भी कुदरत ने मेरा पुत्री से नाता जोड़ दिया। स्वामी मेरे हर पल इस बात से चिंतित रहते थे, कौन चलाएगा वंश हमारा। बार बार ये कहते थे, बेटा पाने को प्रतिपल हम रहने लगे थे बेकरार। आंगन में बस एक फूल खिले, ये धुंध रहती थी सदा सवार। रोज प्रार्थना होती थी घर में, हम रोज मांगते थे वरदान। सुमन खिला दो मेरे घर में, ईश्वर कर दो एक एहसान। झाड़ फूंक जादू टोने हमने भांति भांति के करवाए। मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों तक के हमने चक्कर कई लगाए। देवी देवताओं की मिन्नतों का फल आखिर मैंने पाया, और एक भोर का दिनकर घर में नई रोशनी लेकर आया। मेरे भी रोम रोम में ममता मचल रही थी, खुशियों की सरिता इनके मन में उफंद रही थी। बहनों की राखी उस दिन जोर जोर से मुस्काई। बड़ी मुद्दतों के बाद मिली थी बहनों को भाई की कलाई। दिन देखा न देखी दोपहर, रात रात न सोती थी। बेटे का मुख देख देख कर बहुत बहुत खुश होती थी। उसके मल को अमृत जानकर अपने हाथों से धोया। बेचैनी बढ़ जाती थी यदि एक पल को भी वो रोया। स्वामी मेरा अकस्माती एक दिन हो गया भगवान को प्यारा। मेरे लिए तो बेटा ही था अब धरती पर एक सहारा। भूखी रह रहकर भी उसे खिलाकर मैं भेजती थी स्कूल, क्योंकि बेटा ही होता है यहां हर मां के जीवन का मूल। जवानी लुटा दी पूरी मैंने बेटे को करने में जवान। फुलवारी घर की महकेगी, बदल जाएगा मेरा दिन मान। बहू आएगी, पांव दबाएगी, सेवा करेगी वो भरपूर। मेरी सारी चिंताएं होंगी उसके आने से तब दूर। खुशियां ही खुशियां होगी, घर में किलकारी आएगी। महक उठेगा मन का मधुबन, अंगने में बाहर छा जाएगी। पोता हो या पोती, पोता हो या पोती, मैं उनको खूब नचाऊंगी। उनके संग बच्ची बनकर मैं खेलूं और खिलाऊंगी। पर बहू ने आते ही कर डाले मेरे सारे सपने चूर। दूर दूर रहने लगी वो होकर के धन में मगरूर। थाली में लाकर रोटी पटके, बार बार हाथों को झटके। क्या बात है। कहूं अगर कुछ करने को तो गुस्सा होकर पांवों को पटके। पोते को कभी हाथ में लूं तो बोले ये गिर जाएगा। तुमको सर्दी है सासू जी, इसको जुकाम हो जाएगा। बैठ अकेले कमरे में अब खूब खूब मैं रोती। रो रो कर मंद पड़ गई है मेरे नैनों की ज्योति। ताने मार मार कर
वो मुझको घायल कर जाती। मन ही मन में सोचूं क्यों मौत मुझे न आती। बर्तन क्या टूटा मेरे हाथों से, बहुत जोर से चिल्लाई, ये बुढ़िया न जाने कब मरेगी, धीरे से वो बड़बड़ाई। वृद्धाश्रम में भेजो इनको, मैं संग नहीं रह पाऊं, अपने बेटे की परवरिश करो या दिन भर इनकी टहल बजाऊं। बेटे ने भी न जाने कैसे यह कहने की हिम्मत कर डाली, वृद्धाश्रम में तेरी होगी मां अच्छी तरह से रखवाली। सुनते ही मेरे आंखों से छलक पड़ा आंसू का प्याला, सुनते ही मेरी आंखों से छलक पड़ा आंसू का प्याला। आश्चर्यचकित हो आत्मा बोली, बेटा तूने ये क्या कह डाला। आज बुढ़ापे में मुझको चाहिए जब तेरा यहां सहारा, तो बीवी की बातों में आकर कर रहा है तू मां से किनारा। आंसुओं से आंचल भिगो कर बोली, मैं वृद्धाश्रम में नहीं रह पाऊंगी। आंसुओं से आंचल भिगो कर बोली, मैं वृद्धाश्रम में नहीं रह पाऊंगी। बिना बहू पोते के बेटा बेमौत वहां मर जाऊंगी। बीच में बहू टपक पड़ी, बंद करो अपनी बकबक, लगा रखी है आज सुबह से ही कैसी है चकचक। क्या बात। सुनो, अपनी मां को कर दो अब वृद्धाश्रम में भर्ती, नहीं तो मैं अपने बेटे को लेकर पापा के घर चल दी। नहीं नहीं बहू, मेरे कारण तुम मेरे बेटे से मत जाना दूर। बेटा बेटा मुझको पहुंचा दो वृद्धाश्रम, है मुझको ये मंजूर। मां की व्यथा कहते कहते मेरे हृदय की पीड़ा बढ़ती जाती। युवा पीढ़ी क्यों मां बाप के प्रति अपना फर्ज भूलती जाती। जन्म देते ही यदि मां ने बेटे को अनाथ आश्रम भिजवाया होता तो आज बेटे ने मां को वृद्धाश्रम नहीं दिखाया होता। बहुत बढ़िया, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। जन्म देते ही यदि मां ने बेटे को अनाथ आश्रम भिजवाया होता तो आज बेटे ने मां को वृद्धाश्रम नहीं दिखाया होता। मां बाप से बढ़कर दुनिया में कोई देव है ही नहीं, सारे तीर्थ है इनके चरणों में, इस धरती पर अन्यत्र नहीं, इस धरती पर अन्यत्र। 2 महीने की लड़की है पेट में, वो मां के सपने में आती है और मां से कुछ प्रश्न करती है। यहीं से मेरी कविता की यात्रा शुरू होती है। भ्रूण हत्या पर मेरी एक बहुत विश्व स्तरीय कविता आपके श्री चरणों में रखना चाहता हूं। सो रही थी नई नवेली, 2 महीने का गर्भ लिए, अजन्मी बेटी ने मां से सपने में कुछ प्रश्न किए। ममता मई हो तुम मां मेरी, मुझ पर इतना कहर न ढाओ, क्यों तुम मुझको मार रही हो, कुछ तो मेरा कसूर बताओ। मैं भी पहले ब्याता थी मां, पर गरीब मां की जाई थी, भूखे बाप की मैं दुखियारी, कुछ दहेज न ला पाई थी। वाह। वो दारू पी पी कर आते थे, मुझे बहुत सताते थे, बिना दहेज ब्याही थी ना, इसलिए चाबुक तक चलाते थे। सास और नंदी ने मिलकर मुझे वहां जलाया था, और मैं इतनी जली थी मां कि मेरा अंग अंग झुलसाया था। दहेज लोभी हत्यारों से मैंने बहुत सजा वहां पाई, और जब मेरे प्राणों के प्यासे बने वे तो ये पुनर्जन्म लेकर अब मैं तेरे पेट में आई। कोख में तेरी आने से पहले मैंने खुशियां ढेर मनाई, पर कहर उठी आत्मा मेरी जब सोनोग्राफी की किरणें आई। उसने तुम्हें जब ये बतलाया मैं लड़का नहीं लड़की बेचारी, मुझे खत्म करने की तूने भी अब कर डाली सब गहन तैयारी। पर मैं बोल न पाऊं तो क्या, मुझ में खून तुम्हारा है, मुझे खत्म करने की सोची कैसा जुनून तुम्हारा है। वाह। पापा से कह दो मां मेरी मत मेरी हत्या करवाए, मेरे भी कुछ अरमान है मां मत मुझ पर वो चुरी चलवाए। 2 माह की हो चुकी मां, 7 माह तुम रहा करो, बाहर आने 2 माह मुझको, ऐसी अब तुम चाह करो। तुम करुणा का सागर हो मां, क्यों बंतु तलवार तनी है, दिल तो मेरा बनी चुका है, भले न टांगे मेरी बनी है। मां मां मां
मैं तुझको विश्वास दिलाऊं, जो तेरे सपनों को पूरा न कर पाऊंगी तो तेरे कंधों का बोझ न बन मैं खुद ही मर जाऊंगी। तेरी मेरी जात एक है, मां मेरी तू बड़ी नेक है, मुझ पर कर दो एक एहसान, दुनिया दिखाकर मेरी सबसे करवा दो तुम पहचान। लड़के से कम बनकर दिखलाऊं तो मुझे सजा देना हजार, रो रो कर हाथ जोड़कर विनती तुझसे बार बार। मैं रो पड़ती हूं माता, मुझे कुछ न समझ में आता, बेटे बेटी में फर्क नहीं है, कोई तुझे न क्यों ये समझाता। मेरी मौत का पाप आपके सर पर कभी ना आए, मुझे जन्म दे देना माता, अब चाहे फिर कुछ हो जाए। क्या बात है, वाह वाह। सुन बेटी की करुण पुकार, मां का भी हृदय भर आया। बेटी की हत्या नहीं करूंगी, ऊंचा अपना मन बनाया, और अपने कुकृत्यों की सोच सोच बार बार चेहरा शर्माया, और रो पड़ी ममता धार धार, क्यों हत्या का मुझे ख्याल आया। मेरी बेटी मत घबरा, अब तूने मेरी आंखें खोली, और बातें तेरी सुनकर बेटी मेरी आत्मा है अब डोली। मैं दूंगी जन्म तुम्हें, अब नहीं कत्लेआम करूंगी, तेरे जन्म पर बेटी मेरी जश्न में सरेआम करूंगी। पाल पोस कर दूध पिलाकर मैं चलना सिखलाऊंगी, जालिम इस जमाने से मैं टकराना सिखलाऊंगी। बेटे बेटी का अंतर मैं मिटला कर दिखलाऊंगी, और तुझ में भरूंगी सभी संस्कार में, तू जग को रोशन कर जाए, और दुनिया तुझे देख देख कर खुशियों से पागल हो जाए। एक रत्न ही काफी घर में, बेटा हो या बाला हो, संस्कार हो घर में गढ़ तो खुशियों की मधुशाला हो। भ्रूण हत्या का पाप अभी कब किसी न माता के सर चढ़ेगा, और खुश होंगी अब दुनिया सारी जब धरती पर तेरा पांव पड़ेगा, जब धरती पर तेरा पांव